दोस्तों, ये बंदा इस बच्चे की नाक से एक एक करके छोटे वाले खिलौने निकालने लगता है, जिसके कारण ये बच्चा बहुत ज़्यादा डरा हुआ होता है। तभी ये आदमी देखता है कि इस बच्चे की नाक में और खिलौने होते हैं, जिसे निकालने के लिए ये आदमी एक चुंबक का सहारा लेता है। फिर ये उसके पिता से कहता है कि अब सब कुछ ठीक है और वो बच्चा ठीक है। लेकिन तभी रात में ये लड़की अचानक हवा में उड़ने लगती है, जैसे इसे की शक्ति अपनी तरफ खींच रही होती है। यह देखकर लड़की डरने लगती है और सोचने लगती है कि कौन सी चीज़ है जो उसे अपनी तरफ खींच रही है।